एक इंश्योरेंस एडवाइजर की सुबह बाकी लोगों जैसी नहीं होती। एक इंश्योरेंस एडवाइजर की सुबह बाकी लोगों जैसी नहीं होती, क्योंकि उसका दिन सिर्फ काम का नहीं, जिम्मेदारियों का होता है। लोग कहते हैं इंश्योरेंस बेचना मुश्किल है। लोग कहते हैं इंश्योरेंस बेचना मुश्किल है, पर सच यह है कि भविष्य बचाना मुश्किल होता है और तू वो काम रोज करता है। सुबह उठकर खुद से बस एक बात कहना, सुबह उठकर खुद से बस एक बात कहना, आज मैं हार नहीं मानूंगा, क्योंकि किसी का भरोसा और किसी का कल मेरी आज की मेहनत पर टिका है। The best never quits. The best knows how to get back up and rise again. The best doesn't stay on the ground for too long, because the best understands that even though you're down, you must have the capabilities to get up.